हनी बिजर, जिसे हिंदी में बिज्जू कहते हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में इसे सबसे ज़्यादा हिम्मती कहा गया है। बड़े बड़े शेरों से, चीता से ये लड़ जाता है और आखिर में लात मार के निकल लेता है। इसे जंगल का गुंडा भी कहते हैं। है छोटा लेकिन है दमदार।